आज मेगाटेक पे हमने एक बजट पीसी तैयार किया है जो कि फीचर करता है IFS 6th जनरेशन, 8GB रैम, 256GB की SSD, 430 वाट कोर्सेर की सप्लाई के साथ और इसमें 1063GB का ग्राफिक कार्ड इंस्टॉल्ड है। इसमें प्रोसेसर पे जो कूलर है वो कूलर मास्टर का लगा हुआ है ब्रांड न्यू, और आप इसमें देख सकते हैं कि एक RGB का फैन लगा हुआ है और आर्मर का केस इंस्टॉल्ड है। इसमें फ्रंट पे भी हमने 3 फैन इंस्टॉल किए। इसकी जो प्राइस है दैट इज 82,000।